श्री बटुक भैरव चालीसा दोहा। विश्वनाथ को सुमरी मन धर गणेश का ध्यान। भैरव चालीसा रचु कृपा करहु भगवान। बटुकनाथ भैरव भजु श्री काली के लाल। मुझ दास पर कृपा कर काशी के कुतवाल। चौपाई। जय जय श्री काली के लाला, रहो दास पर सदा दयाला। भैरव भीषण भीम कपाली, क्रोधवंत लोचन में लाली। कर त्रिशूल है कठिन कराला, गल में प्रभु मुंडन की माला। कृष्ण रूप तन वर्ण विशाला, पीकर मद रहता मत वाला। रुद्र बटुक भक्तन के संगी, प्रेत नाथ भूतेश भुजंगी। त्रैलतेश है नाम तुम्हारा, चक्र दंड अमरेश प्यारा। शेखर चंद्र कपाल बिराजे, स्वान सवारी पै प्रभु गाजे। शिव नकुलेश चंड हो स्वामी, बैजनाथ प्रभु नमो नमामि। अश्वनाथ क्रोधेश बखाने, भैरव काल जगत ने जाने। गायत्री कह निमिष दिगंबर, जगन्नाथ उन्नत आडंबर। क्षेत्रपाल दस पान कहाए, मंजुल उमानंद कहलाए। चक्रनाथ भक्तन हितकारी, कहे त्रयंबक सब नर नारी। संहार कसु नंद तव नामा, करहु भक्त के पूरन कामा। नाथ पिशाचन के हो प्यारे, संकट मेट हो सकल हमारे। कृत्यायु सुंदर आनंदा, भक्त जनन के काटहु फंदा। कारण लंब आप भय भंजन, नमो नाथ जय जनमन रंजन। हो तुम देव त्रिलोचन नाथा, भक्त चरण में नावत माथा। त्वम अष्टांग रुद्र के लाला, महाकाल कालो के काला। ताप विमोचन अरिदल नासा, भाल चंद्रमा करही प्रकाशा। श्वेत काल अरु लाल शरीरा, मस्तक मुकुट शीश पर चीरा। काली के लाला बलधारी, कहाँ तक शोभा कहु तुम्हारी। शंकर के अवतार कृपाला, रहो चकाचक पीमद प्याला। काशी के कुतवाल कहाओ, बटुकनाथ चेटक दिखलाओ। रवि के दिन जन भोग लगावे, धूप दीप नैवेद्य चढ़ावे। दर्शन करके भक्त सिहावे, दारू डाकी धार पिलावे। मठ में सुंदर लटकत झावा, सिद्ध कार्य कर भैरव बाबा। नाथ आपका यश नहीं थोड़ा, कर में सुभग सुशोभित कोड़ा। कटी घुंघरा सुरीले बाजत, कंचन मय सिंहासन राजत। नर नारी सब तुमको ध्यावही, मन वांछित इच्छा फल पावही। भोपा है आपके पुजारी, करे आरती सेवा भारी। भैरव भात आपका गाऊ, बार बार पद शीश नवाऊ। आप ही वारे छीजन ध्याए, अयला दीने रुदन मचाए। बहन त्यागी भाई कहाँ जावे, तो बिन को मोही भात पिन्हावे। रोए बटुक नाथ करुणा कर, गए हिवारे मैं तुम जाकर। दुखित भई अयलादी बाला, तबहर का सिंहासन हाला। समय ब्याह का जिस दिन आया, प्रभु ने तुमको तुरंत पठाया। विष्णु कही मत विलंब लगा, 3 दिवस को भैरव जाओ। दल पठान संग लेकर धाया, अयलादी को भात पिन्हाया। पूरन आस बहन की कीनी, चुंदरी सिरधर दीनी। भात भरा लौटे गुण ग्रामी, नमो नमामि अंतर्यामी। दोहा। जय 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 भैरव बटुक स्वामी, संकट टार। कृपा दास पर कीजिए शंकर के अवतार। जो यह चालीसा पढ़े प्रेम सहित 7 बार, उसगर सर्वानंद हो वैभव बड़े अपार। श्री बटुक भैरव चालीसा समाप्त।